इस तरह की बाइक आपको साइट पे बहुत काम आती है और साइट के आप के खर्चे जो है पेट्रोल डीज़ल का बच जाता है, क्योंकि साइट पे इधर से उधर जाना, लोकल में परचेजिंग करना बहुत ज़्यादा होता है। उसके लिए हम इस इलेक्ट्रिक व्हीकल का उपयोग कर सके उन खर्चों को बहुत कम कर सकते हैं। तो आप भी, आने वाली जनरेशन तो इसका ही यूज़ करेगी इलेक्ट्रिक बाइक का, और अभी से ही आप इसका, जब मैंने इसको परचेज़ किया तो इसका दाम 1.5 लाख था, अभी थोड़ा कम हो गया है शायद। आप इसको ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके से आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। थैंक यू।